जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube चैनल जो मंत्रा में। तो दोस्तों अभी बहुत बड़ी एक खबर आ रही है, वो है राजस्थान LDC के रिजल्ट से संबंधित। दोस्तों RSMSSB ने एक अभी नोटिस जारी करके बताया है LDC के रिजल्ट के बारे में। दोस्तों इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखना, इसमें पूरी इन्फॉर्मेशन मैं आपको दूंगा। उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और बेल आइकन भी दबा लीजिएगा और वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा और अपने दोस्तों में शेयर कर दीजिएगा। तो दोस्तों देखते हैं क्या है वो खबर। दोस्तों बताना चाहूँगा उसके साथ में आपको मैं एक एक्स्ट्रा अच्छी खबर देने वाला हूँ, वो है पीटीआई ग्रेड के लिए और पशुधन सहायक और कर सहायक और LDC ग्रेड थर्ड के लिए भी, सेकंड के लिए भी मैं आपको जानकारी इस वीडियो में देने वाला हूँ। तो दोस्तों वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। तो दोस्तों देखते हैं क्या है पूरा न्यूज। दोस्तों देख सकते हो जैसा कि आज की विज्ञप्ति, ये 28/1 की विज्ञप्ति निकली हुई है, वो है राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड राज्य कृषि प्रबंधक परिषद दुर्गापुर जयपुर की न्यूज है 28 तारीख की। दोस्तों आज की न्यूज आप देख सकते हो। दिनांक 30/9/2018 एवं 21/10/2018 को आयोजित क्रम से शारीरिक प्रशिक्षण अनुदेशक ग्रेड थर्ड सीधी भर्ती परीक्षा 2018 तथा पशुधन सहायक सीधी भर्ती परीक्षा 2018 का परीक्षा परिणाम बोर्ड द्वारा दिनांक 31/1/2019 तक जारी कर दिया जाएगा। बोर्ड द्वारा लिपि ग्रेड सेकंड कनिष्ठ सहायक संयुक्त सीधी भर्ती परीक्षा 2018 का आयोजन अगस्त सितंबर के 4 चरणों में तथा कर सहायक सीधी भर्ती परीक्षा 2018 का दिनांक 14/10 को किया गया था। उक्त भर्ती परीक्षाओं का परिणाम जारी करने संबंधित कार्य प्रगति पर है, अतः सूचित किया जाता है कि लिपि ग्रेड सेकंड कनिष्ठ सहायक संयुक्त सीधी भर्ती परीक्षा 2018 एवं कर सहायक सीधी भर्ती परीक्षा 2018 का परिणाम आगामी 30 से 40 दिवसों के भीतर जारी कर दिया जाएगा। तो इसमें जैसा कि बोला उसके हिसाब से आपका रिजल्ट पीटीआई ग्रेड थर्ड का 31 जनवरी को आ रहा है, पशुधन सहायक का 31 जनवरी को आ रहा है, कर सहायक का मार्च के फर्स्ट वीक तक आपका रिजल्ट आ जाएगा जैसा कि इस नोटिफिकेशन में दे रखा है। LDC ग्रेड सेकंड का मार्च के फर्स्ट वीक तक आपका ये रिजल्ट आ जाएगा। दोस्तों एकदम करेक्ट इन्फॉर्मेशन दी है, जैसा कि आप देख सकते हो विज्ञप्ति आई हुई है उसी के हिसाब से इन्फॉर्मेशन देख रहे हैं। तो 31 तक आपको खुशखबरी मिलने वाली है दोस्तों, बहुत बढ़िया। जिसका सिलेक्शन होता है उनको मेरी पहले से ही बेस्ट ऑफ लक और बहुत बहुत शुभकामनाएं उनके पशुधन सहायक बनने के लिए और LDC में सिलेक्शन होने के लिए बहुत बहुत बधाइयाँ मेरी तरफ से। और जिनका सिलेक्शन नहीं हो पाता किसी कारणवश, उनके लिए फ्यूचर में कोई आगामी और एग्ज़ाम में सिलेक्शन हो जाएगा, तो टेंशन नहीं लेने का। एग्ज़ाम राजस्थान गवर्नमेंट अभी बहुत ज़्यादा वैकेंसियाँ निकालने वाली है, तो उनमें ट्राई कीजिएगा, उनका उसमें हो जाएगा। तो दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और बेल आइकन भी दबा दीजिएगा। तो दोस्तों थैंक्स फॉर वॉचिंग। जय हिंद जय भारत।